नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम मनीषा भरानी है और इजी स्नैक्स रेसिपीज में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सब्जियों से भरा हुआ बहुत ही बढ़िया नाश्ते की रेसिपी सिखाने वाली हूँ। इसका नाम है क्रिस्पी बॉल। ये रेसिपी बहुत ही टेम्पटिंग है। ये रेसिपी छोटे से बड़े सबको बहुत पसंद आती है। क्रिस्पी बॉल बनाना शुरू करते हैं। क्रंची बॉल्स बनाने के लिए हम एक स्टफिंग तैयार करना है, वो कर लेते हैं। मैंने एक पैन ले लिया है और उसके अंदर मैं 2 टेबलस्पून बटर डाल देती हूँ। उसके अंदर मैं तीनों रंग के कैप्सिकम, पत्ता गोभी, प्याज और मकई के दाने डाल देती हूँ। मकई को मैंने बॉईल कर लिया है, वो ले लेते हैं। ये सारी सब्जियां मैंने 1 कप ली है। उसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ, जिससे सब्जियां जल्दी कुक हो जाएंगी। सब्जियां थोड़ी सी गल जाए तब तक हम इसे कुक करेंगे। सब्जियां थोड़ी गल चुकी हैं। अब मैं इसमें 4 टेबलस्पून मैदा डाल देती हूँ। अगर आपके पास मैदा ना हो तो आप कॉर्नफ्लावर का भी उपयोग कर सकते हैं। अब मैं सारी सामग्री को मिक्स कर लेती हूँ। सारी सामग्री मिक्स हो चुकी है। अब मैं इसमें 1 कप दूध डाल देती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 1 टेबलस्पून ऑरिगेनो, 1.5 टेबलस्पून चिली फ्लेक्स। तीखापन आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज्यादा ले सकते हैं। मैंने आगे सब्जियों के नाप का ही नमक डाला था, बाकी का मैं नमक ऐड कर देती हूँ। अब मैं इसे मिश्रण गाढ़ा होने तक कुक कर लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मिश्रण केवल 1 ही मिनट में तैयार हो जाता है। मिश्रण तैयार हो चुका है। अब मैं इसे ठंडा कर लेती हूँ। मिश्रण ठंडा हो चुका है। अब मैं इसमें से बॉल्स बना लेती हूँ। दोस्तों, ये स्टार्टर बहुत ही बढ़िया तैयार होता है और इसमें हमने बहुत सारी सब्जियां उपयोग की है। इससे इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। आप इसे शाम को चाय के साथ में या कोई भी पार्टी में सर्व कर सकते हैं। ये सबको पसंद आता है। मैंने मिश्रण में से सारे बॉल्स तैयार कर लिए हैं। अब उसके ऊपर जो कोटिंग करना है वो कर लेते हैं। जो स्प्रिंग रोल की शीट्स मिलती है बाहर, उसको मैंने इस प्रकार से छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और दूसरे बोल में मैंने मैदे की स्लरी बना ली है। अभी हमने ये जो बॉल्स तैयार किए हैं उसे मैं मैदे की स्लरी में डिप कर लेती हूँ। जो भी एक्स्ट्रा स्लरी है उसे निकाल लेती हूँ और इसे मैं स्प्रिंग रोल की शीट के ऊपर रख देती हूँ। बॉल्स के ऊपर स्प्रिंग रोल की शीट्स के जो हमने टुकड़े किए हैं वो अच्छे से कोट कर लेती हूँ। स्प्रिंग रोल की जो शीट है उसे हमने अच्छे से कोट कर लिया है। अब मैं इसे वापस मैदे की स्लरी में डाल रही हूँ। एक्स्ट्रा जो भी मैदे की स्लरी है उसे निकाल लेंगे और उसके ऊपर वापस हम शीट कोट कर लेंगे। इस प्रकार से हमें 2 बार करना है। इससे आउटर लेयर बहुत ही क्रंची तैयार होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल इसी प्रकार से मैं सारे बॉल्स तैयार कर लेती हूँ। मैंने सारे बॉल्स तैयार कर लिए हैं। अब मैं इसे तल लेती हूँ। हमें इसे मीडियम आंच के ऊपर तलना है। आप इसे मीडियम आंच के ऊपर तलिए। अगर आपने इसे स्लो आंच के ऊपर तला तो ये बहुत ही ऑयल एब्जॉर्ब करेगा और ऑयली हो जाएंगे, इसलिए इसे मीडियम आंच के ऊपर तलिए। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया तैयार हुए हैं। हमें इसी प्रकार से इसे तैयार करने हैं। बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बने हैं। मैंने 2 टेबलस्पून मेयोनीज लिया है और उसके अंदर मैंने 1 टेबलस्पून ग्रीन चटनी डाली है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये डिश स्टार्टर के साथ में बहुत ही बढ़िया लगता है। क्रिस्पी, करारे और जिसे आप खाते ही रहें उस प्रकार के क्रिस्पी बॉल के तैयार है। आप इस रेसिपी को बनाइए और अपने अनुभव मेरे साथ जरूर शेयर करिए।